वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज हम आपको लिफ्ट मशीन बताने वाले हैं जो बाहर जा रही है और कस्टमर सामने खड़े हैं आपके। और एमआर मिक्सर मशीन से जा रही है जो कि उदयपुर राजस्थान में स्थित है। तो चलिए मिलाते हैं सबसे पहले आपको ओनर से, फिर कस्टमर से भी हम इसकी रिपोर्ट लेंगे, उनके रिव्यू लेंगे, वो आपको बताएंगे हम। तो चलिए। हेलो सर, आप अपना परिचय देंगे? एमआर मिक्सर मशीन के नाम से मेरा बिजनेस है। ये मेरे मशीन लाइन है और मिक्सर मशीन लिफ्ट वगैरह ये सब बनाते हैं। और सर ये लिफ्ट कहाँ जा रही है, आप कुछ बता सकते हैं? सिवनी जा रही है। अच्छा, तो देखिए दोस्तों, ये लिफ्ट सिवनी जा रही है, मतलब आउट ऑफ स्टेट जा रही है। तो अब आपको कस्टमर को से मिला देते। सर ये आप पहली बार ले जा रहे हैं? तो आपको ये कहाँ से मालूम पड़ा उदयपुर का कि लिफ्ट मशीन बनती है? अच्छा, देखिए दोस्तों, ये यूट्यूब चैनल से उनको पता लगा था, जो कि आप देख ही रहे हैं यूट्यूब चैनल पे हमारी वीडियो, और कई पहले भी वीडियो डाल रखी है लिफ्ट मशीन की। तो सर अभी कैसी लगी आपको मशीन, आप ले जा रहे तो बढ़िया लगी? ठीक है, देखिए दोस्तों, हमने आपको कस्टमर रिव्यू भी दे दिया है। ठीक है, अब मैं आपको ऊपर से बता देता हूँ लिफ्ट मशीन में हमने इसको क्या क्या दिया है। ठीक है, धन्यवाद सर, आपका धन्यवाद। तो अब दोस्तों मैं आपको ऊपर से बता देता हूँ। हमने अभी इसमें ट्रॉली और ये इनको ये दिया है ट्रॉली और झूला डब्बा का। अब ये रवाना होने के लिए तैयार है। दोस्तों अगर आपको भी कोई इससे संबंधित आपको चाहिए हो तो मैं आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे देता हूँ। तो कॉन्टैक्ट नंबर आप ले लीजिए, ये कॉन्टैक्ट नंबर है एमआर मिक्सर मशीन फैक्ट्री का नाम। अगर आपको चाहिए हो तो आप हमें कमेंट भी कर सकते हैं। तो दोस्तों अब मैं आपको ऊपर से बता देता हूँ लिफ्ट। तो दोस्तों ये मैं गाड़ी के ऊपर रखे हूँ और आपको बता रहा हूँ कि क्या क्या है। ये तो ट्रॉली भी ले जा रहे हैं और झूला डबला है, टावर रखे हमने इसमें, और आप लिफ्ट मशीन देख सकते हैं। और अगर आपको देखनी हो कि लिफ्ट मशीन कैसे चलती है तो मैं डिस्क्रिप्शन में वीडियो का लिंक दे दूँगा आपको। डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक भी चेक करें आप, और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब भी करें। और दोस्तों आपको ये लिफ्ट मशीन बताई, मिक्सर मशीन भी बताता हूँ मैं, जो कि वहाँ खड़ी है, वो मिक्सर मशीन खड़ी है दोस्तों। इसकी भी हमने वीडियो डाल रखी है और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा मिक्सर मशीन का भी, तो आप उसमें चेक कर लीजिएगा। अब बस ये गाड़ी रवाना होने के लिए तैयार है, तो आपको बताते हैं फिर। तो दोस्तों अभी हमारे सेकंड गेट से बाहर आ गई है, अब जा रहे हैं। ठीक है सर। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।